आज की वीडियो के अंदर मैं आप लोग को बताऊंगा कि आपका जो मोबाइल का कीबोर्ड है ना, उससे जब आप टाइपिंग करते हैं तो टाइपिंग का साउंड आपको नहीं सुनाई देता। तो आप टाइपिंग के साउंड को कैसे ऐड कर सकते हैं कीबोर्ड के अंदर, आज की वीडियो में मैं आप लोग को यही बताने वाला हूँ। कीबोर्ड के अंदर आपको एक सेटिंग का आइकन मिलेगा, आपने इस पर टैप करना है, प्रेफरेंसेस के अंदर जाना है, स्क्रॉल डाउन करना है। ठीक है, जब आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर साउंड की टैप के अंदर साउंड वाला ऑप्शन होगा, आपने इसको ऑन करना है। वॉल्यूम यहाँ से आपका अगर डाउन है तो आपने इसको 100 कर देना है। ओके पर क्लिक करना है, बैक आएंगे, उसके बाद कीबोर्ड से कुछ भी टाइपिंग करें तो आपको आवाज़ सुनाई देगी। देखें तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।